हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल ER साहब। तो फ्रेंड्स, आज मैं जिस टॉपिक के बारे में इस वीडियो में बात करने जा रहा हूं वो है GOAIT पोस्ट कोड 817 टाइपिंग टेस्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, मैं आपको कोई टाइपिंग टिप्स नहीं देने वाला हूं, ना ही आपको कुछ बताने वाला हूं कि आप टाइपिंग कैसे करें जिससे आपकी स्पीड ज़्यादा होगी, आपकी स्पीड इंक्रीज होगी। तो वो आपकी खुद की प्रैक्टिस पे डिपेंड है। आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी आपकी टाइपिंग अच्छी होगी, उतना ही अच्छे से आप टाइपिंग टेस्ट क्लियर कर पाएंगे। तो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस, जो जब मैं फर्स्ट टाइम गया था सबॉर्डिनेट बोर्ड, तो जहाँ पे जब मेरी टाइपिंग हुई थी तो मुझे क्या फील हुआ था, मेरी कैसी तैयारी थी। हालांकि मैं उस टेस्ट में डिस्क्वालीफाई हुआ था, मैं क्लियर नहीं कर पाया था उस टेस्ट को, लेकिन फिर भी जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वो आप सबके साथ मैं शेयर करना चाहूँगा। तो मैंने जो टाइपिंग टेस्ट दिया था वो पोस्ट कोड 447 और GOAIT का ही था। तो उस समय क्या हुआ कि एक तो टाइपिंग टेस्ट की उतनी अच्छे से तैयारी नहीं कर पाया था, और मुझे खुद पे विश्वास भी था कि मैं टाइपिंग टेस्ट क्लियर कर लूँगा। और अगर मैं अपनी तैयारी की बात करूँ तो अगर ऑनलाइन ट्यूटर जो आपके होते हैं, टाइपिंग ट्यूटर सॉफ्टवेयर होते हैं, तो उसमें मेरी स्पीड तकरीबन 35 to 40 इतनी वेरी करती थी। और अगर स्ट्रोक्स की बात करें, जैसे किसी पेज से देख के टाइप करना, तो उसमें 1600 के बीच में मेरे स्ट्रोक्स आते थे। तो मुझे पूरा कॉन्फिडेंस था कि मैं जो है अपनी टाइपिंग आसानी से क्लियर कर लूँगा। तो इसी कॉन्फिडेंस के साथ मैं जब सबॉर्डिनेट बोर्ड गया, जिस दिन मेरी टाइपिंग की थी, तो जब हम जाते हैं तो पहले ऊपर हॉल में बिठाया जाता है। तो तब तक बिल्कुल पूरी तरह से रिलैक्स था, कोई एंग्जाइटी नहीं, कोई प्रेशर नहीं, कोई भी नर्वसनेस नहीं थी। तो जैसे ही हम लैब में एंटर होते हैं, तो जो सबॉर्डिनेट बोर्ड की ये जो लैब है वहाँ पे एंटर होते हैं, आपको फिर सिस्टम पे बिठाया जाता है, आपसे जो रोल नंबर वगैरह आप एंटर करते हैं। तब तक बिल्कुल फ्रेश, बिल्कुल एक्साइटेड और बिल्कुल कॉन्फिडेंट। और जैसे ही फ्रेंड्स क्या होता है कि जैसे ही टाइपिंग स्टार्ट होती है, जैसे ही आप स्टार्ट करते हो, तो उसी टाइम जो इधर उधर से जो कीवर्ड की आवाज आती है, कीज की जो आवाज आती है, तो सीधे ही आपकी क्या होता है कि आपके जो दिल की धड़कन है वो सीधे ही 72 से इंक्रीज होके लगभग 100 तक पहुंच जाती है। ऐसे धुक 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 की आवाज आती है, मतलब। और आपके हाथ जो पहले बिल्कुल स्टडी थे, बहुत अच्छी कंडीशन में थे, वो बिल्कुल कांपने लग जाते, कंपन हो जाती है। और यही वो एक प्रेशर है वहाँ पे, ये नर्वसनेस है जिसकी वजह से मैक्सिमम जो बच्चे होते हैं डिस्क्वालीफाई होते हैं वहाँ पे। अगर आप क्या होता है कि जब आपके हाथ में कंपन लग जाती है, तो आप जो इजी इजी वर्ड्स होते हैं उनको भी गलत टाइप कर लेते हैं। जो इजी जैसी स्पेलिंग होती है उसको भी आप गलत टाइप करेंगे। और इससे क्या होता है कि आपके एक तो आपके दिल की धड़कन बहुत तेज लगती है, साथ ही क्या होता है आपके हाथ में कंपन होती है। वो किस वजह से होती है कि आपको जो चारों तरफ से जो आवाज आ रही है, कीबोर्ड के कीज की आवाज आ रही है कि मैं तो इस स्पीड से टाइप कर रहा हूं, पर सामने से सबके कीबोर्ड की आवाज एक साथ आती है, तो लगता है कि ये तो बहुत स्पीड से काम कर रहे थे। तो आपके जो दिल की धड़कनें बढ़ जाती है, और साथ ही क्या होता है कि आप नर्वस हो जाते हैं। और नर्वस हो जाते हैं कि और साथ में जो एक उनका सॉफ्टवेयर है वहां पे पार टाइमर भी चला रहता है। तो अगर आप टाइमर देखते हैं तो उस वजह से थोड़ा और टाइम आपका कम हो रहा है और आपने टाइप उतना नहीं किया, फिर आप क्या करते हो, आप थोड़ा स्पीड में टाइपिंग करना शुरू कर देते हैं नर्वसनेस में। और होता है कि जैसे ही आप नर्वसनेस में स्पीड में थोड़ा टाइपिंग करना स्टार्ट करते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है आप स्पेलिंग मिस्टेक्स बहुत ज़्यादा करते हैं, बहुत ही ज़्यादा। तो जब आप बाद में अगर देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि मैंने तो जो इजी इजी वर्ड्स हैं उनकी स्पेलिंग भी गलत लिखी हुई है। तो ये उस टाइम लैब की कंडीशन होती है, मैक्सिमम स्टूडेंट्स की ये होती है। भले ही वो बाहर कुछ भी बोले या बाद में कुछ भी बोले, पर जो ये दिल की धड़कन का तेज होना, हाथ का कांपना जब आपका टाइपिंग टेस्ट शुरू होता है, ये फर्स्ट टाइम जो भी बच्चे जाएंगे उनके लिए ये कॉमन सी बात है। और आपने इसी चीज को ओवरकम करना है। जिसने इस चीज को ओवरकम कर लिया, अगर आप वहां पे नर्वस नहीं होते हैं, अगर आप वहां पे कॉन्फिडेंट रहते हैं, खुद को खुद को बिलीव दिलाते हैं कि नहीं, मैं ये कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, तो आपके लिए इजी रहेगा।
आपने वहां पे बिल्कुल भी नर्वस नहीं होना है। हाँ, आपके हाथ कांपेंगे, आपकी दिल की धड़कन तेज होगी, पर आपने खुद को रिलैक्स करना है। रिलैक्स होकर आपने टाइपिंग करना है। अगर आप देखेंगे तो 1500 स्ट्रोक्स मारना 10 मिनट में कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। आप घर में टाइपिंग करते होंगे तो आप लगभग 1700 1800 प्लस स्ट्रोक्स इजीली मार रहे हैं, इजीली आप टाइप कर रहे हैं, वो भी आपकी थोड़ी बहुत 3-4 गलतियों के साथ। तो ऐसा ही आपने अपना माइंडसेट वहां पे भी करना है। जब आप टाइपिंग करने जाएंगे तो बिल्कुल भी नर्वस नहीं होना है, और नर्वसनेस में आके आपने कभी भी स्पीड में टाइपिंग मत करना। यही सबसे बड़ी मिस्टेक होती है कि जब आप नर्वसनेस होते हैं, अगर आप इधर उधर देखेंगे तो किसी ने 8 10 15 लाइंस टाइप कर दी होती है, अगर आपकी 6 7 लाइंस होती है। एक और रीजन, आप स्पीड में टाइपिंग करने लग जाते हैं, और जब भी आप नर्वसनेस में स्पीड में टाइपिंग करेंगे तो आपकी मिस्टेक्स होगी। जितनी स्पीड में आप घर में टाइपिंग कर रहे हैं उसी स्पीड से आप टाइपिंग करो। एक रिदम बना के, एक फ्लो बना के आप टाइपिंग करो। इजीली आपके 10 मिनट में 1500 स्ट्रोक्स इजीली हो जाते हैं। मेरे साथ भी यही हुआ उस टाइम कि मैं थोड़ा कॉन्फिडेंट था, फिर जो नर्वसनेस हुई मैं भी इधर उधर देखता रहा, और क्या हुआ कि किसी ने 5 6 10 लाइन से टाइप की थी, मेरी 5 लाइन टाइप की, तो मैंने थोड़ा स्पीड अप कर लिया। और स्पीड अप किया कि मतलब फिर जो मैंने बाद में जो एक पेज मिलता है आपका जो टाइप्ड पेज होता है, तो उसमें मैंने जब मिस्टेक्स देखी तो मुझे मतलब बहुत ज्यादा बुरा लगा, क्योंकि जो कॉमन वर्ड से THE द की स्पेलिंग में मैं गलत टाइप कर रहा हूँ। ये नर्वसनेस की वजह से होता है। जितना आप नर्वस होंगे उतना ही आपकी गलतियां होगी। तो फ्रेंड्स, इसका एक ही इलाज है। एक तो आप घर पे बहुत ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस हो सके उतनी ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस के लिए आप स्पीड बिल्डिंग के लिए आप कोई भी टाइपिंग ट्यूटर सॉफ्टवेयर होते हैं, बहुत सारे हैं आपके, वो प्रेफर कीजिए। और फिर जो आपका जो सैंपल होते हैं, सबऑर्डिनेट बोर्ड के जो सैंपल होते हैं, और भी आपको बहुत सारी बुक्स, टाइपिंग बुक्स होगी, वहां से प्रैक्टिस कीजिए। 10 मिनट में टारगेट रखिए आप, ज्यादा से ज्यादा 1700 1800 आपने क्या करने हैं, स्ट्रोक्स मारने हैं, वो भी इजीली और कम मिस्टेक्स के साथ आपने स्ट्रोक्स मारने हैं। क्योंकि आप 2000 स्ट्रोक्स मारो, आप 3000 स्ट्रोक्स मारो, आप 1500 स्ट्रोक्स मारो, टाइपिंग आपकी क्वालिफाइंग नेचर है। तो फ्रेंड्स, ये मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करना चाहता था। तो बिल्कुल भी आप जब टाइपिंग के लिए जाएंगे बिल्कुल भी नर्वस नहीं हुए, अब मत हुए। अपने आप को कॉन्फिडेंस में लाए कि मैं ये कर सकता हूँ, इजीली कर सकता हूँ। बिल्कुल आपने नॉर्मल स्पीड में आपने टाइपिंग करनी है और प्रैक्टिस करनी है। जितनी आप घर पे ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ईजी आपको टाइपिंग टेस्ट में क्वालिफाई, उतना ही ईजी आपको रहेगा। तो फ्रेंड्स, प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस। टाइपिंग की कोई ट्रिक्स नहीं है, इसमें कोई आप शॉर्टकट नहीं कर सकते हैं। आपको सिर्फ प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। आपके पास जितना टाइम है ज्यादा से ज्यादा टाइम प्रैक्टिस कीजिए। टाइपिंग ट्यूटर पे प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप नोटपैड पे टाइपिंग कीजिए, पेज से देके कोई भी इंग्लिश की बुक लेके या आपकी टाइपिंग टेस्ट की बुक होगी उसको लेके आप टाइपिंग कीजिए। तो और आज की वीडियो के लिए इतना ही। तो फ्रेंड्स, बेस्ट ऑफ लक आपके टाइपिंग टेस्ट के लिए। एंड एक बार फिर से कहना चाहूंगा कि प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, बिकॉज प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए, और लाइक और कमेंट करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स।